फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ है प्रदीप जी। जी सर, क्या परेशानी थी आपको? सर मुझे पॉस्चरल पेन, नेक में पेन आता था, शोल्डर और बैक पेन आता था। कमर में आता था। कमर ये कब से था आपका पेन? ये मान के चलिए करीब 3 साल से मुझे 3 रिकरिंग साल है से थी। जी। ठीक है, क्या क्या इसमें आपको परेशानी होती थी? मैं यदि बैठता हूँ काम करने के लिए लंबा तो मुझे प्रॉब्लम आने लगती थी। जैसे धीरे धीरे वो 15-20 मिनट पे शिफ्ट हो गई, हाफ एन आवर में पेन आने लगा। वो पेन जो है वो बर्निंग पैरों तक सेंसेशन, नहीं, हाँ हाँ बर्निंग भी होता पैरों था। तक आने लगा। मुझे एक तरफ पूरा बर्निंग सेंसेशन आता था, फिर सेकेंड पैर में भी शुरू हो गया वो। ठीक है। उसके बाद फिर ये जो नेक में पूरा बर्निंग सेंसेशन आता था, हाँ। कान के ऊपर तक। तो वो सारी चीज़ें आप काफ़ी ठीक है। ठीक है। जैसे 3 साल से आपने ट्रीटमेंट परेशानी थी, तो आपने ट्रीटमेंट क्या लिया था? यहाँ आने से पहले आपने ट्रीटमेंट लिया कुछ? सर मैंने कभी एलोपैथिक ट्रीटमेंट नहीं लिया, फिजियोथेरेपी ही कराई है। हाँ। और मोस्टली मुझे जब भी फिजियोथेरेपी कराई आराम लगा, बट रूट कॉज पे कभी किसी ने काम नहीं किया, ठीक या है। मुझे रूट कॉज बताया नहीं कि यार ये स्टिफ है बट इसको परमानेंटली कैसे फिक्स करेंगे, ये कभी किसी ने नहीं बताया। जो मुझे यहाँ पे आके समझ में आया। आपने बताया कि यार ठीक है। ऐसा ऐसा तुम्हारा प्रॉब्लम है और दिस इज हाउ विल फिक्स इट अप बेसिकली ठीक है। परमानेंटली। तो कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? और अब परेशानी जो आपको पहले होती थी वो कैसी है? अब आप सारे काम कर पा रहे हैं, सारे कुछ कर रहे हैं? हाँ, मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। ठीक है। जो मैं जितने भी काम मैं करता था मैंने कुछ भी रोके नहीं है, ठीक है। और ना थेरेपी के दौरान रोके थे, ना अब मैंने रोके हैं। ठीक है। सब काम करते हुए और एक्सरसाइज में कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। तो मुझे पेन में बहुत बढ़िया रिलीफ है, जो विच इज़ मे बी वॉट आई एक्सपेक्टेड और मे बी एक्सीडेड एक्सपेक्टेशन आई वुड से। तो ये तो मुझे रिलीफ यहाँ से मिला है। ठीक है। अभी ये जो आप काम कर रहे हैं, जो ओवरऑल जैसे आपके लिए है, तो ये कब से आप कर रहे हैं सारे काम? ये मैं डे वन से या डे मतलब जो शुरू में मुझे थोड़ा ज़रूर बोला गया था कि झुकने का अपने को ध्यान रखना है, बाकी डे वन से मैंने देयर वर नो रेस्ट्रिक्शंस बेसिकली। तो डे वन से ही मैं अपने सारे काम कर रहा था। ठीक है। उसमें धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट हुआ। मतलब डे वन में मुझे जैसे बैठने में दिक्कत होती थी, तो लेकिन अब मैं कंटिन्यूस बैठ पा रहा हूँ, 1 घंटे 2 घंटे भी बैठ लेता हूँ। तो जो प्रॉब्लम मुझे आती थी बैक से शुरू होकर ऊपर नेक तक, वो दिक्कत अब नहीं आ रही है। ठीक है। अब आपकी एक्टिविटीज़ देख लेते हैं कैसी हैं। ठीक है। अब आप आगे झुक के दिखाएंगे, पालती बना के स्क्वाट करते हैं पूरा इंडियन टॉयलेट में वैसा। ये झुक पा रहा हूँ मैं, ठीक है। ठीक है। ये मैं आराम से बैठ पा रहा हूँ, ठीक है। गर्दन की मूवमेंट है मेरी। स्क्वाट में ऐसे करना होता है, राइट। ये बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, थोड़ा मेरे पैर नीचे नहीं जाते हैं पेट की वजह से। पेट की वजह से, तो वो थोड़ा ड्रॉबैक है। बस। बाकी मुझे मूवमेंट में कोई दिक्कत नहीं है, कहीं से कहीं तक। आर यू सेटिस्फाइड विद द ट्रीटमेंट? हाँ, थैंक यू। थैंक यू सर।